Islamic. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل الا ان سلعه الله غاليه الا ان سلعه الله الجنه او كما قال عليه الصلاه والسلام الحديث رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح قابل احترام بھائیو دوستو اور بزرگو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پوری انسانیت کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے ہیں اور آپ فرماتے تھے خیر الناس من ينفع الناس یا خیر الناس انفعهم للناس صرف مسلمانوں کا تذکرہ نہیں کیا اس میں کہ بہترین آدمی وہ ہے جو مسلمانوں کو فائدہ پہنچائے ناس کا جملہ لائے کہ بہترین آدمی وہ ہے جو لوگوں کو فائدہ پہنچائے صرف آپ نے کہا نہیں بلکہ آپ نے اس کو کر کے بتایا بھی حالت ہے اتار چڑھاؤ جو صلی اللہ علیہ وسلم بہت نامناسب حالت ہے خاص طور سے مکی زندگی اور پھر مدنی زندگی میں بھی حالت ہے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے ساتھ اخلاق برتے نقصان پہنچانے والا ہے 100% پتا ہے کہ نقصان پہنچا رہا ہے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اسی لیے قرآن شریف میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو خاص صفت بیان کی ہے وہ آپ کے اخلاق کی بیان کی ہے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ نبی جی آپ بہت اونچے اخلاق پر ہیں حالانکہ آپ نماز بھی پڑھتے تھے کہ آپ کی نماز کی تعریف نہیں ملی آپ سجدہ بھی کرتے تھے لیکن آپ کی سجدے کی تعریف نہیں ملی حج بھی کرتے تھے لوگوں کے ساتھ خیر خواہی کا معاملہ بھی کرتے تھے پیسہ بھی دیتے تھے وہ چیزیں ہیں لیکن جو قرآن نے نمایاں کیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت کو آپ اونچے اخلاق پر ہیں
हालात आते तो अल्लाह ताला कहते हैं कि फसबर आला मा यकूलू वहजरुम हजरन जमीला। मक्की जिंदगी में तो बहुत नामुनासिब हाल आता है, लेकिन अचानक का है एक जुमला याद रखना। एक दुआ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखाते थे कि अल्लाह ताला से सुबह शाम मांगा करो। मैंने मेरी किताब मोमिन के हथियार में ये दुआ सुबह शाम की दुआओं में लिखी है कि अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फुजातिल खैर व अऊज़ु बिका मिन फुजातिश शर। अल्लाह तो मुझे अचानक का खैर दे और अचानक के शर से मेरी हिफाजत फरमा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह शाम एहतमाम से ये सब मांगते थे। इसीलिए मोमिन का हथियार तो होगी आप लोगों के पास यहाँ पर अहमदाबाद में माशाल्लाह, उसमें सुबह शाम की दुआओं में दुआ मैंने दाखिल की है कि अचानक का खैर। चुनाचे हम मांगते जाते थे और अल्लाह अचानक की खैर देता था और अचानक के शर से अल्लाह हिफाजत करता था। हिजरत का वक्त आया तो सिद्दीक अकबर और अबू बकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों परेशान थे, क्या करें, बहुत उलझनी थी। तो सिद्दीक अकबर आए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और आकर कहा कि हजरत अब मुझसे तो बर्दाश्त होता नहीं, मैं तो हिजरत करके जा रहा हूँ। जब आदमी को बर्दाश्त नहीं होता तो आदमी कहता है कि मैं तो जा रहा हूँ। आपने फरमाया कहाँ जाओगे, तो जहाँ सारे सहाबा गए वहाँ जाऊँगा हबशा। चुनांचे रिवायत में यह है कि सिद्दीक अकबर को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ले जा सकती जा, मैं अचानक का खैर समझा रहा हूँ। आदमी अचानक का खैर मांगे तो अल्लाह उसको अचानक का खैर देता है। बीवी ढूंढ रहा था, अचानक अच्छी बीवी मिल रही है ना, जब जवान लोग हंसते हैं बीवी का नाम सुनते ही जो है आदमी जो है बूढ़ा भी जवान हो जाता है। कोई जमीन का टुकड़ा देख रहा था तो अल्लाह ताला ने अचानक अच्छा दे दिया, ये होता है। तो सिद्दीक अकबर को तो उसने इजाजत दे दी, अच्छा भाई जाओ। तो सिद्दीक अकबर भी अपने घर वालों को लेकर या जो भी है वो लेकर रवाना हो गए और उसने सलाह सलाह अकेले मक्का मुकरमा में। आप भी कहते थे मैं कहाँ जाऊँ, और ऊपर तो चला गया, बाकी साहबी थे वो भी इधर उधर हो गए सब। तो सिद्दीक अकबर कहते थे कि हुज़ूर ने जो हमें दुआएं सिखाई थी वो दुआओं के फायदे हमने देखे। कभी भी दुआ मांगने से उकताओ मत, मांगते रहो। कि दुआ में अल्लाह ताला ने दुआ उस मेरे वाले साहब रहमतुल्लाह अलैह से मैंने बारहा सुना कि बेटा दुआ मांगने की अल्लाह तौफीक उसे देता है जिससे अल्लाह मोहब्बत करता है, जिससे अल्लाह मोहब्बत नहीं करता उसे दुआ मांगने की तौफीक नहीं देता। इसलिए मांगा करो, कबूल होते हमें दिखाई दे न दे लेकिन मांगो, मांगने के अल्लाह से मांग रहे। अचानक का खैर ए अल्लाह मुझे अता फरमा और अचानक के शर से मेरी हिफाजत फरमा। मक्का मुकरमा में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले और परेशानियां जो थी वो तुम्हारे सामने है। और सिद्दीक अकबर रवाना हो गए तो सिद्दीक अकबर कहते थे मैं तो रवाना हो गया हबशे की तरफ, रास्ते में एक आदमी मिला अबू दगना नाम था इसका, और वो तुम कहाँ जा रहे हो हबशा, ये क्यों, ये तो आप मक्का में रहने क्या कर रहे हैं मक्का में रहकर, तुम्हें तो हबशा जा रहा हूँ सारे साथी गए, नहीं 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 तुम चलो मेरे साथ मक्का। ये असबाब बनाता है अल्लाह, इंसान सोचता है मैं करता हूँ, वे आप नहीं करते मैं भी नहीं करता, वो अल्लाह असबाब बनाता है। इंसान को पता नहीं होता कि कहाँ से खैरें आ रही हैं और कौन से शर से अल्लाह बचा रहा है हमको। मेरी जिम्मेदारी पर चलो, ये अबू दगना ने कहा, बड़ा आदमी था। जब वापस आए तो मक्का वालों ने देखा कि भाई अबू बकर तो आ गए, मक्का वाले खुश हो रहे थे कि चलो गया। तब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले हैं, भाई तो गए तो, लेकिन ये तो आ गए।
बात किताबों में लिखा है आधे रास्ते तक का सफर कर लिया ये मेरी अफशा का, और ये बुद्धगला इन्हें वहां से वापस लाया, कभी मेरी मेरी हिफाजत में आ जाओ तुम, तारा तवाफ करो यार, हो मक्का वाले आए, अरे तुम क्या ला रही इस आदमी को, बड़ी मुश्किल से तुम गए यहाँ से, और मैं नहीं भी मेरी पनाह में ही है, अच्छा इससे बात करो क्या जो है वो हरम में नमाज ना पढ़े, और अगर हरम में नमाज मत पढ़ना, ठीक नहीं पढ़ेंगे भाई, कुरान में मत पढ़ना हरम शरीफ में, नहीं पढ़ेंगे भाई, अपने घर में जो करना है करना। सिद्दीक अकबर ने अपने घर में मस्जिद बना ली, मकान तो था ही उनका, और मस्जिद बना कर दे भाई नमाज पढ़ते भाई कुरान पढ़ते सिद्दीक अकबर, लेकिन कुरान में अल्लाह ने कशिश रखी जाति हुस्न है कुरान शरीफ में, वो पढ़ते थे तो मक्का वाले वो झुरमुट झुरमुट आपको सुनने के लिए आ जाते थे, मक्का वाले ने कहा अरे ये तो घर में बैठ कर भी पढ़ता है, तुम्हें लोग आते हैं इसके पास, अबू दगला को बुलाकर कहा कि तुम अपनी पनाह हटा लो ताकि हम इसको कत्ल कर दें, अबू दगला ने कहा बकर तुम यहाँ मत पढ़ने भी, मैं तो जो है यहाँ कुरान पढ़ूंगा या नमाज पढ़ूंगा और मुझे तुम्हारे पनाह की जरूरत नहीं है, मैं अल्लाह की पनाह में हूँ, अल्लाह मेरी हिफाजत करेगा। और सिद्दीक अकबर ने अपना काम शुरू किया, इतने में हिजरत की बातें शुरू की, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा भी मैं वही कुछ आ रही है कि मैं हम हिजरत करेंगे, अचानक क्या ख्याल समझा रहा हूं, तो हजरत आयशा कहती है मैं छोटी सी थी, हजरत आयशा छोटी, हजरत असमा बड़ी, हजरत फातिमा भी बड़ी, हजरत आयशा जो है तो फातिमा से भी छोटी और हजरत असमा से भी छोटी, हजरत आयशा कहती है कभी छोटी सी थी खेलती थी आंगन में, बपैर के वक्त में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अचानक तशरीफ लाए जबकि हुजूर के आने का वक्त नहीं होता था, और आकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर से कहा कि ये बच्चियाँ कौन है, सिद्दीक अकबर से हुजूर ने कहा भी ये कौन है, तो आप सिद्दीक अकबर ने कहा मेरी दो बेटियाँ हैं भी, मैं प्राइवेट बात करने आया हूँ और इनको हटा दो यहाँ से, इस और कमरे में चली गई। तो सिद्दीक अकबर ने कहा बच्चियों वहाँ चले जाओ, फिर सिद्दीक अकबर ने कहा हजरत कोई बात नहीं थी मेरी बच्चियाँ हैं बात की जाएगी भी कुछ नहीं, तो आयशा कहती थी मैं छोटी सी थी लेकिन दिमाग तेज था और मैंने सुना, ये बात में किस्सा सुनाती थी आयशा, ये हुजूर से निकाह हो गया जिंदगी गुजरने लगी तो बच्चे बचपन की बात याद आती है, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिद्दीक अकबर से कहा कि भाई अल्लाह ताला ने हिजरत का हमें करने का कहा है और दो तीन जगह हमें बताई है, बहरीन चले जाओ, शाम बहरीन चले जाओ, मदीना चले जाओ, हबशा चले जाओ, यानी दो चार जगह ऐसी इख्तियार दिया है, जहाँ जाना है वहाँ जाओ, यहाँ जाओ, यहाँ जाओ, यहाँ जाओ, जहाँ जाना है आपको जाओ, तो मैंने मदीना मुनव्वरा जाने को पसंद किया है, और फिर मैंने अल्लाह ताला से पूछा कि अल्लाह ताला मेरे साथ किसको लूँ, अकेला सफ़र करूँ किसको लूँ, तो जिब्रील ने आकर कहा अबू बकर को साथ ले लो, ये अचानक का खैर मिला। हज़रत आयशा कहती है जब हुज़ूर ने जुमला कहा कि वही आई है कि अबू बकर को साथ ले लो तो मेरे अब्बा हिचकियाँ मार कर रोने लगे, हिचकियाँ मार, मैं छोटी सी थी मैं सोचने लगी कि अरे अब्बा क्यों रो रहे हैं, क्या मसला है यार, कोई बात तो ऐसी हुई नहीं है, लेकिन अब मुझे पता चला कि वो खुशी का रोना था कि अचानक का खैर मिला इनको। तो सिद्दीक अकबर ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि हजरत मैं उठनिया तैयार करूँ, आपने फरमाया हाँ दो उठनिया तैयार करो लेकिन किसी को बताने चले हजरत दो दो उठनी दो टिकट के पैसे मैं दूंगा, ये कि दो टिकट के पैसे मैं दूंगा, आपने फरमाया नहीं, ये हिजरत है मेरा भी माल लगे, ये नहीं है कि सिर्फ आपका माल लगे, मेरी उठनी का मैं तुम्हारी उठनी का तुम, और हर आदमी अपनी जान और माल को लगाए, अचानक की खैरें याद रखना,
कुर्बानी देगा आज ना चाहो। दूसरा असल में सुन्नत पर बहुत शफीक थे, हमने वजू साहब को पहचाना नहीं, नाम के दर्जे तक पहचान दिया, दुरुस्त रुपये लिया, हुजूर का अदा कर लिया, ऐसा नहीं। नमाज पढ़ ली, वजू सलाम को अदा कर लिया, जो कुर्बानी थी, जो शफकत थी, इसीलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो बातें बताई। ये कहा कि तुम जो है हमेशा अल्लाह का फजल मांगा करो, अल्लाह की रजामंदी मांगा करो। ये सहाबा की खास सिफत थी। यब्तगूना फजलन मिन अल्लाह व रिदवान, खास सिफत, अल्लाह का फजल मिल गया, अल्लाह की रजामंदी मिल गई, सब कुछ मिल गया, ये आदमी कभी नाकाम नहीं होगा। अब हिजरत के सफर में भी, यानी मैं किस्से कितने सुनाऊं, हिजरत के सफर में 24 किस्से हुए। कितने किस्से हुए? 24। चार बड़े बड़े किस्से हुए, उम्मे मादत का और मुआना दो डाकुओं का और सुराका इब्ने मालिक का और बुरैदा असलमी का। ये चार बड़े बड़े किस्से हैं जो आमतौर से मुहद्दिसीन ने मुहद्दिसीन ने लिखे हैं, लेकिन 20 और हैं ये दूसरे मौरखीन ने लिखे हैं। थोड़ा सा ये हुआ, ये हुआ, ये जिन्नत का किस्सा हुआ, ये सांप का किस्सा हुआ, ये हुआ, ये हुआ, सारा। लेकिन हर जगह पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही बात बताई, क्या बताई? अखलाक, अखलाक। दो डाकू मिल गए रास्ते में, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिद्दीक अकबर से कहा कि देखो हमें जाना है मदीने मुनव्वरा, कोई आदमी तय करो कि जो हमें लेकर चले, लेकिन जो आम सड़क है उससे नहीं, अंदर वाले रास्ते से, ताकि भाई किसी को पता नहीं चलेगा हम कहाँ जा रहे हैं। तुम जो तो सिद्दीक अकबर ने अब्दुल्ला इब्ने उरैय के आदमी था, बेईमान था, उससे भाव था कर लिया कि तू हमें लेकर चल, लेकिन ऐसे रास्ते से लेकर चलना कि जहाँ कोई हमें देखे नहीं, पहाड़िया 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 पहाड़िया, वहां से लेकर चलना हमें। तो उसने कहा ठीक है, मेरी तीन शर्तें हैं। उसने कहा एक शर्त तो ये है कि इतने पैसे लूंगा, दूसरी शर्त है कि पूरे सफर में खिलाने की जिम्मेदारी तुम्हारी, और तीसरी शर्त ये है कि मैं वहां रास्ते में जो डाकू आते हैं उनका नाम मुहानान है, वो जो डाकू के साथ सेटिंग करना तुम्हारा काम, मैं कुछ नहीं करूंगा, मेरी सेटिंग है उनके साथ, मैं तो निकल जाऊंगा, लेकिन वो तो डाकुओं के साथ बात करना निकलना वो आप लोगों का काम है, मैं कुछ करूंगा नहीं। तो फिर हुजूर ने क्या फरमाया? कोई बात नहीं, हम कर लेंगे। हालांकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जानते भी नहीं थे। सिद्दीक अकबर ने कहा जैसा आपने मंजूर कर लिया, लेकिन वो जो दो डाकुओं के पास हम पहुंचेंगे तो वहां तो मक्का वाला कोई नहीं होगा, मदीना वाला भी कोई नहीं होगा, आप और मैं हम दोनों ही होंगे, कौन ही मसलहत करेगा। आपने फरमाया घबराओ मत, जिस अल्लाह ने हमें मक्का में हमारी हिफाजत की, जिस अल्लाह ने गार में हमारी हिफाजत की, जिस अल्लाह ताला ने इतने काम करते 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 ताइफ में हमारी हिफाजत की, वो अल्लाह यहां भी हिफाजत करेगा। अखलाक, हमेशा आज के सबक का मेरा मौजू है अखलाक। लोगों के साथ भलाई करो, जब आप भलाई करोगे तो सही दिल लगे नहीं ना कहो बे ना आधा व तुम कान न हो वाली धानी, तो घाड़ा दो सुन जाए। तो शर्त है कि भलाई अल्लाह के लिए करो, दिल के अंदर कोई दूसरी बात ना हो, अल्लाह के लिए करो तो अल्लाह उसका दिल नरम करे। पूरे शरीयत का खुलासा है उसका दिल नरम करे। चुना जो डाकू मिल गए तो डाकुओं से इससे बात करके उनकी तो उसकी तो दोस्ती थी अब्दुल्ला इब्ने उरैय की, वो तो निकल गया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिद्दीक अकबर फंस गए, तलवार लेके खड़े हो गए दोनों। चार आदमी हिजरत के सफर में थे, एक हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक हज़रत अबू बकर, पर एक अब्दुल्ला इब्ने उरैय जो मुशरिक था, और एक गुलाम था सिद्दीक अकबर का सहेड़ा नाम था उसका वो, और एक सोएब रूमी। तो सोएब रूमी जो फंस गए, जब बातें चल रही थी तो सोएब रूमी ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर कहा कि हज़रत मैं सुन रहा हूँ आप लोग मदीना मुनव्वरा जा रहे हो,
तो मैं भी आपके साथ चलूं? आपने कहा भाई आहिस्ता बोल, हिजरत तो करनी है लेकिन हमारे साथ मत चलती, तू निकल और फला जगह आकर तो हम हमारी मुलाकात कर लेना। निकलते हो गए यहाँ से, हम दोनों ही निकलेंगे ताकि मक्का वालों को पता न चले, वहां आकर तो मिल लेना आगे, तो सुर उन्हें भी पकड़ेंगे। मशहूर किस्सा है जिसों का, तो ये तो मक्का मुकर्रमा वाले ने मान ले लिया, ये ले लिया, छोड़ दिया उनको। फिर उन्होंने रोते हुए अपना किस्सा सुना कि मेरे साथ अल्लाह ने कैसा मामला किया, रूम से निकला। खैरें याद रखना, अहमदाबाद वाले याद रखना, खैरें ढूंढती है लोगों। ये रूम से निकले थे पानी के जहाज में, और पानी के जहाज में ये नेमार थे। स्वयं रूमी पानी का जहाज डूबा, वो डूबने के अंदर सब लोग डूबे, स्वयं रूमी बच गए। वो तैरते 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 जद्दा पहुंचे। जद्दा पहुंच कर लोगों से पूछा भी यहाँ कोई है, कोई आदमी हो या कोई जगह हो या कोई इल्मी मदरसा हो, मैं वहां चला जाऊं, मैं यहाँ मक्का करी दे चला जाऊं वहां। सब उन्होंने कहा मैं चला गया वहां, वहां गया तो उसे सलाह सलम मिले, मुसलमान हो गया, बैठा उसे सलाह सलम के साथ। रूम के लोग जो होते हैं वो ताजिर लोग होते हैं, तिजारती जहन होता है, तिजारत करते रहे, माल माल भी अच्छा जमा किया, पोटली अच्छी जमा की। सब रूमी ने मक्का मुकर्रमा में एक औरत से दोस्ती हो गई, लेकिन नाजायज दोस्ती नहीं, ऐसे ताल्लुक हो गया कि खाना वाना पकड़ के खिला देना ये वो, तो पोटली उसके पास ही रखते थे, जो सोना चांदी जो औरत के पास ही रखते थे। मक्का वालों को पता नहीं था कई औरत ये इसकी प्राइवेट सेक्रेटरी है, ये पता नहीं था मक्का वालों को। लेकिन जब मक्का वाले ने पकड़ा इनको हिजरत के सफर में, हुजूर के साथ हिजरत के लिए निकले थे और ये पकड़े गए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो जो निकल गए लेकिन ये पकड़े गए। अच्छा बता तू कहाँ जा रहा था? मैंने तो मदीना जा रहा था। तब तुझे तो हम मार डालेंगे भाई, मुझे मारो मत। वो औरत को जानते हो मक्का में रहती? हाँ हाँ पहचानते, मेरा बहुत माल उसके पास है, सारा माल तुम ले लो लेकिन मुझे छोड़ दो, माल की कोई परवाह नहीं, सब ले लो माल। मक्का वाले ने कहा अरे वो औरत के पास तो बहुत पोटली है यार, उसके पास तो बहुत चेक, बहुत पैसे, बहुत पैसे। तो चार आदमी से मारने वाले सेब रूमी को, तो उन्होंने कहा दो आदमी यही ठहर रहो, उसको पकड़ रखो, दो आदमी जाकर माल पर कब्जा करें, कभी ऐसा ना हो तो वहां जाओ तो कुछ मिले ही नहीं, धोखेबाजी होती है ना, वहां जाओ तो कुछ मिले ही नहीं। चुनाचे दो आदमी ने पकड़े रखा, दो आदमी वहां गए, सारा माल कब्जा किया और फिर यहाँ आकर सोहेब रूमी को छोड़ा। सोहेब रूमी ने कहा अल्लाह तेरा शुक्र, अल्लाह तेरा शुक्र, जान बची। और ये पहुंच गए, जो लोग भटकते भटकते पहले पहुंच गए, और ये बात में पहुंचे जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पहुंचे थे, कई दिन हो गए बैठे हुए थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अचानक सोहेब रूमी दाखिल हुए। आपने फरमाया अहलन व सहलन, रबी हल दे अबा यहया, रबी हल दे अबा यहया, रबी हल दे अबा यहया, ए यहया के अब्बा तेरी तूने जो अल्लाह से तिजारत की वो कामयाब हो गई। हालांकि इनके बेटे का नाम यहया नहीं था, लेकिन हुजूर ने कहा रबी हल दे अबा यहया, रबी हल दे अबा यहया, ओ यहया के अब्बा तूने जो अल्लाह के साथ तिजारत की वो अल्लाह ने कबूल कर ली, और तेरे बारे में कुरान की आयत नाजुल हुई है। सिर्फ रूम ही खड़े खड़े क्या मेरे बारे में क्या आयत नाजुल हुई, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोते हुए आयत पढ़ के सुनाई। वमिनन नासि मन यश्री नफ्सहु इब्तिगा मरदातिल्लाह वल्लाहु रऊफुम बिल इबाद। ये सिर्फ रूम के बारे में नाजुल हुई, रबी हल दे अबा यहया, किताबों में लिखा है सोहेब रूमी इतना रोए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ पकड़ कर रोने लगे, मेरे बारे में अल्लाह ने बोले हाँ तूने अल्लाह के साथ सौदा किया, वो सौदा अल्लाह ने कबूल कर लिया। इसीलिए साहबा इनका बहुत दर्जा देते थे सोहेब रूमी का, इन किस्सों की वजह से कि अचानक की खैर मिल गई मुझे, माल तो गया लेकिन कितनी बड़ी खैर मिली कि मेरे बारे में कुरान नाजुल हो गया।
हमेशा अल्लाह ताला से अचानक की खैर मांगो। अब वो दो डाकू थे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई बात नहीं की। जब हुजूर गुजरने लगे दो घर से, एक तरफ एक डाकू रहता था, एक तरफ दूसरा डाकू रहता था, तलवारें लेकर यूं खड़े हो गए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, सिद्दीक अकबर को और गुलाम को रोक लिया, अभी पैसा लाओ, तुमको कत्ल करेंगे, ये करेंगे। तो आपने क्या फरमाया? खामोश रह गया। सिद्दीक अकबर घबरा गए, वो गुलाम भी घबरा रहा था कि आज तो गए। फिर हुजूर ने जुमला कहा, फिर तुम दोनों का नाम किया है? तो उन्होंने जोर से कहा, मुहानान। मुहानान का मतलब है जलील लोग, खराब लोग। तो आपने जवाब दिया अखला बलंत ला ला ला। आपने फरमाया नहीं नहीं, तुम मुहानान नहीं हो, बलंतुमा मुकरमान, तुम तो इज्जत वाले लोग। बस इतना जुमला जो हुजूर ने फरमाया, उन्होंने तलवारें डाल दी। हमें तो किसी ने इज्जत वाला कहा ही, आप अकेले जो इज्जत वाले कह रहे हैं हमको। आपने फरमाया ला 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 बलंतुमा मुकरमान, तुम तो इज्जत वाले लोग हो, बहुत अच्छे लोग हो। अरे हजरत आइए हमारे घर में आइए, हजरत ये पीजिए, ये खाना खाइए, ये करिए, ये करिए। और वो जो था अब्दुल्लाबी, वो सामने बॉर्डर पास करके दरख्त के नीचे खड़ा हुआ था। इन दो डाकुओं में से किसी ने कहा, भाई तू भी आ जा, तू भी आ जा। ना ना तू नहीं ठीक है, मैं नहीं आता। यार वो समझा कि इन दोनों को तो, इन तीनों को तो पकड़ा है, कि मुझे पकड़ेंगे ये, मैं नहीं आता। अरे तो तू आ तो सही, इनके साथ खाना खा ले। फिर एक डाकू जाकर उसे पकड़ के लाया, फिर तो मारेंगे नहीं, ये तो बड़े अच्छे लोग हैं, भले लोग हैं। तो आ और वहां जाके देखा तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को थार के साथ बिठाए हुए और खजूरें दे रहे हैं, पानी दे रहे हैं और जो दूध दे रहे हैं उनकी बकरिया की, ये मुहानान की जो है बकरिया की, बकरियों का दूध पिला के पिला रहे। ताज्जुब में पड़ गया ये अब्दुल्ला जी और ये दो मुहानान भी, मुकरमा नाम रखा हुजूर ने। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत पेश की। याद रखना, हिकमत से कभी भी खाली मत होना, काम करो। हिकमत, हालात का उतार चढ़ाव होगा, ये कभी नहीं होगा कि कोई हाल ही नहीं। एक आदमी आया, उसने कहा कि मौलवी साहब दुआ करो कि मुझ पर कोई हाल ही ना आवे, बस ठाट को साथ ही रहूं। मैंने कहा फिर तो तुझे जिन्नत बनना पड़ेगा। जिन्नत तो बीमारी ज्यादा नहीं लगती, अब समझे इंसानों को लगती है बीमारी, होते ना कैंसर, इसीलिए आपने जिन्नत के अस्पताल नहीं देखे होंगे। देखे कहीं के जिन्नत के अस्पताल है क्या ना? और इंसानों ने जितना नबी को सताया उतना जिन्नत ने नहीं सताया। अब फरान नबी से और को जिन्नत ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज्यादा सताया ही नहीं। इक्का दुक्का जिन्नत मिलेगा जो हुजूर के मुकाबले पर आया या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताया, लेकिन नहीं। बाजी नखला में मुसलमान हो गए, ताइफ से वापसी पर मुसलमान हो गए, जिन्नत ने मदद की, जिन्नत ने नहीं सताया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, बल्कि मान के चलने लगे, इन्ना समिअना कुरानन अजबा। इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाकायदा उनमें जिन्नत में बयान करने के लिए गए। छह मरतबा हुजूर ने जिन्नत में बयान किया है, जैसे तारीख देते हैं ना भाई, अहमदाबाद की तारीख, सूरत की तारीख, दाखिल की तारीख, मदरसे की तारीख और फिर हासोड़ की, हमारे सफर है अभी सूरत दाखिल, फिर तुम्हारा ये हासोड़ और ये सब जगह होते हुए सफर कर रहे हैं। तो वो तारीख जिन्ना भी लेने आते थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, किताबों में लिखा है छह मरतबा हुजूर ने बयान किया। अब्दुल्लाह बिन मसूद खुद कहते थे एक मरतबा मुझे बहुत भूख लगी, अब्दुल्लाह बिन मसूद कहते थे बहुत भूख। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सुफा वालों आ जाओ, आज दावत है तुम्हारी। सुफा वाले खुश हो गए। अब्दुल्लाह बिन मसूद कहते थे मैं सुफा वालों में था नहीं, इसलिए गया नहीं, लेकिन भूखा तो था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वापस आए, मुझे देखा, अरे अब्दुल्ला तुम खाने के लिए नहीं आए? तो अब्दुल्लाह बिन मसूद ने कहा गत तो आपने कहा था सुफा वालों आओ, तो मैं सुफा वालों में तो हूँ नहीं, तो मैं नहीं आया।
अब फरमाया चलो अल्लाह की तरफ से कोई चीज़ पहुंच जाएगी घर में तो आपको बुला लूंगा। ये किस्सा हो गया। थोड़ी देर के बाद बांदे बुलाने हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुला रहे। मैं समझ गया कहीं से तो खाना आया है, लेकिन यहाँ तो मामला उल्टा था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कपड़े पहनकर खुशबू लगाकर किसी जगह सफर के लिए जैसे जाना हो बाहर आकर तैयार खड़े हैं, तो वहां मैं गया, मैंने कहा यहाँ तो खाना माना तो कुछ नहीं, हुजूर तो कहीं जा रहे हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि चलो मेरे साथ। अब खाने का मामला तो रहा, खाने वाले जो मामला था वो तो हुआ नहीं। हुजूर ने मेरा हाथ पकड़ा और हाथ पकड़ के चले। अब मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूछ नहीं रहा हूँ कि अभी कहाँ ले जा रहे हैं, रात का वक्त है। तो चलते चलते हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ने फरमाया, अब्दुल्ला आज हम जा रहे हैं जिन्नातों के इज्तिमा में, आज रात को हमारा बयान है जिन्नातों में। अब्दुल्ला ने मसूद कहते हैं मेरी भूख गई। वो जो भूख थी ना वो दब गई जिन्ना तो नहीं। हाँ, और मेरा हाथ मजबूती से पकड़े हुए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि आज हमारी तारीख है, आज हमें बयान करना है वहाँ, इसलिए तुम्हें ले जा रहा। मैंने कहा कि मैं किसको लूँ, तो तुम मुझे याद थे, ऐसे बोला। तो अब्दुल्लाह ने मसूद कहते थे मैं तो ये सोच रहा था कि शायद खाने का तो मामला होगा, यहाँ तो मामला ही कुछ और है। और फिर चलते चलते हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया, अब्दुल्ला वहां तुम्हें अलग अलग किस्म की शक्लें मिलेंगी, किसी के दांत लंबे होंगे, किसी की आंखें सुर्ख होंगी और किसी के पंजे होंगे, तो तुम जो है घबराइए मत, मैं एक दायरा बनाकर तुम्हें दूंगा, उस दायरे में तुम बैठ जाना, उस दायरे से निकलना मत, अगर निकले तो चक लेंगे तुम्हें। अरे अब ये बात कही तो भूख और गई। अरे भाई खाना रोटी नहीं खानी, लेकिन उसे मैं दायरा बना के दूंगा, वो दायरे से निकलना मत, शक्लें नजर आएंगी, मैं जो अल्लाह रसूल की बात करूं वो तुम सुनते रहना। तो अब्दुल्लाह ने मसूद ने कहा कि हजरत आप जहां मुझे बिठाएंगे मैं तो आपका पांव पकड़ के बैठ जाऊंगा, जहां आप वहां में किसी जगह बिठाएंगे मैं तो आपका पांव पकड़ लूंगा। चुनाव अब्दुल्ला ने मसूद कहते थे मैं आंखें बंद करके सारा बयान सुना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सारा बयान। उसने फिर जिन्ना तुमने इंसानों की शिकायतें भी की, ये इंसान ऐसा करते हैं ऐसा करते हैं। फिर उसने वापस आकर साहबा को कहा कि भाई भी तुम्हारे भाई हैं, इनको क्यों परेशान करते हो। तो जिन्ना तुमने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशानी नहीं किया, फजर की नमाज पढ़ा रहे थे मुस्लिम शरीफ के हदीस है, जिन्ना तुमने सिर्फ सुना, हुजूर को मालूम भी नहीं है। और उन्होंने अपने कौम में जाकर कहा इन्ना समयना कुरान आजबा, इन्ना समयना कुरान, देखो कि हमने कुरान सुना है, बहुत अच्छा कुरान है, सूरह जिन उतरी और जो सूरह नजम की आयत नाजिल हुई, या कौमाना अजीब उदाह ये जिन्नतों के जुमले, या कौमाना अजीब उदाह ताहिर से वापसी पर भी सबसे ज्यादा सर जिन्नतों ने दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ गए, वापसी में मक्का वालों ने दाखिल नहीं होने दिया, ताइफ वालों ने निकाल दिया, मक्का वालों के एग्जिट लग गई थी, अब तो आ नहीं सकते। ताइफ वाले कहते हमारे यहाँ नहीं आ सकते, मक्का वाले कहते हमारे यहाँ नहीं आ सकते। तब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ैद इब्न हारिसा दोनों पहाड़ों में कोई नहीं, अकेले हुजूर टेंशन में थे, कोई क्या करें, ताइफ वाले जाने नहीं देते, मक्का वाले कहते तुम निकल गए खलास। कभी आपने देखा होगा बॉर्डर, एक बॉर्डर से बेचारा निकला, दूसरे बॉर्डर वाले ने दाखिल नहीं होने दिया, वो आदमी बीच बीच का बहुत परेशान होता है वो आदमी। ज़ैद इब्न हारिसा ने कहा कि हजरत बस अब तो हम यही मर जाएंगे इसी पहाड़ियों में। आपने फरमाया अल्लाह मदद करेगा। इस वक्त में भी जिन्नतों ने साथ दिया, ये जिन्नत आते थे किताबों में लिखा है, और ताइफ के अंगूर लेकर आते थे, ताइफ कई था ताइफ, वहां के अंगूर वहां की चीजें, इसीलिए तमीम दारी पर जो इस्लाम मिला जिन्नतों की वजह से मिला। हमारा सबक सिर्फ इंसान नहीं सुनते, जिन्नत भी सुनते।
ये जो हमारा सबक है अल्हम्दुलिल्लाह जिन्नत भी सुनते हैं और कभी कभी पैगाम भेजते हैं कि कुछ जिन्नतों को फजीलत बयान करो, इसलिए मैं उनकी फजीलत बयान कर रहा हूँ। ये हमारे फजाइल बयान करो, इंसान के फजाइल तो बहुत बयान किए। मैं बम्बई वालों को कहता हूँ कि मैंने बम्बई वालों को इतना सुनाया कि अगर पहाड़ को सुनाता तो पहाड़ भी मुसलमान हो जाता। कि बहुत खैर का काम किया, तमीमदारी इनके इस्लाम कैसे लाए, जिन्नत। हजरत उमर को सबसे पहले दावत देने वाला कौन, जिन्नत। तो बातें सारे किस्से हुए, सूरह वाकया का, सूरह अलहाका का किस्सा, सूरह ताहा का किस्सा, फिर उनके बहनी और बहन का किस्सा। ये नहीं, ये तो सबसे पहले जो है वो आवाज सुनिए हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने, मेरे दिल के अंदर इस्लाम आ गया। बस कबीले बनी सुलेम को दावत देने वाले कौन, जिन्नत। कुल लिलकबीलति मिन सुलेमिन कुल्लिहा, कुल लिलकबीलति मिन सुलेमिन कुल्लिहा हलकल अनीस वाशा अहलुल मस्जिद औदा दिमादुन मकान युबद मरतन कबल किताब इलन नबी मुहम्मदी إن الذي ورث النبوة والهدى بعد ابن مريم من قريش مهتدي يقبل ابن سليم کو دعوت دینے والے جنات قل للقبيلة من سليم كلها پورے قبیلے ابن سليم کو ہمارا پیغام پہنچا دو, پورے قبیلے ابن سليم کو ہمارا پیغام پہنچا دو قل للقبيلة من سليم كلها هلك الأنيس وعاش أهل المسجد कि तुम्हारा दोस्त गमखार खत्म हो गया, अब तो मस्जिद वालों की चलेगी, अब मस्जिद और जमात चलेगी, मस्जिद वाले चलेंगे, वो चमकेंगे, वो रोशन होंगे। तो इन्होंने कहा कि उनका एड्रेस तो दो, अब वो जिन्नत एड्रेस दे रहा है। इन्नल्लज़ी वरिसन नुबुव्वत वल हुदा बाद इब्नि मरियम मिन कुरैश मुहतदी, वो आदमी जिन्हें अल्लाह ने नबुव्वत दी है जिनका नाम मोहम्मद है और ये कुरैश में से, हुजूर को ढूंढते हुए ये कबीला को 400 आदमी का कबीला था, ढूंढते हुए पहुंचे, भैया को मोहम्मद, मोहम्मद कहाँ है, लोगों ने कहा वो घर है मोहम्मद का। ये वहां पहुंचे, दरवाजा खटखटाया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरवाजा खोला और आपने फरमाया जो तुम्हारे साथ जिन्नातों का किस्सा हुआ है, जो बुत का किस्सा हुआ है, वो मैं बयान करूँ या तुम बयान करते हो। पूरा कबीला मुसलमान हो गया। हमारा सफर हुआ 1977 में पूरा यूरोप का, हज से हज। आदमी अपनी प्राइवेट कार गुजारी बताता नहीं है, लेकिन ये तो सब हमारे ही लोग हैं, यहाँ बताने में तो हर्ज नहीं है। दो हज हमने किए, उस सफर के अंदर जनवरी का महीना था, जनवरी के महीने मदीना मुनव्वरा सब निकले, खैबर पहुंचे, खैबर से तबूक आए, तबूक से जॉर्डन आए, जॉर्डन से तुर्की, तुर्की आए और तुर्की से बेलीग्राड आए, बेलीग्राड काम करते करते, और सर्दी खूब, हमें को बेलीग्राड में कोई मस्जिद का पता हमें मालूम नहीं भी कहाँ जाने, क्या करें क्या ना करें, और मुझे सख्त बुखार। एक मस्जिद में गए, शाही मस्जिद, सब एम्बेसियाँ होती है, वो मस्जिद थी बहुत शानदार, दाखिल हो गए हम लोग। वहाँ जब गए इमाम साहब से मिले तो इमाम साहब ने कहा भी तुम शेख उमर पालमपुरी को पहचानते हो, अरे भाई हाँ मेरे अब्बा है। खुशी हुई, चलो ठहरने की जगह मिल गई यार, अब्बा का पहचान वाला मिला तो कम से कम ठहराएगा तो सही, कुछ ना कुछ खिलाएगा भी, कुछ हमारे दो चार दिन हमारे टूके हो जाएंगे। हाँ मैंने कहा मैं आने इब्न हूँ, आने इब्न हूँ, माशाल्लाह उसने भी इकराम किया, पेशानी को बोसा दिया और ये। खैर उससे खाने पीने का तो कुछ पूछा नहीं, जहर का वक्त था, हमने कहीं से तो खाने पीने का अपने इंतज़ाम किया। असर हो गई, मगरिब हो गई, मस्जिद बहुत शानदार और माशाल्लाह हीटर, और ईशा की ईशा भी हो गई, वो ईशा पढ़ के वो चला गया, और कहाँ मकान है उसका कुछ पता नहीं। फिर ईशा की नमाज के बाद मौज़िन साहब आए, मौज़िन साहब का भी ख़ास दिमाग होता है, ख़ास मिजाज होता है मौज़िन, इनका भी खास मिजाज। तो ऐड़ा टेढ़ा था, उसने कहा भी तुम लोग कौन हो, फिर तो मुसाफिर है, तो यहाँ रात नहीं ठहर सकते आप,
बाहर चले जाओ। अरे बाहर कहाँ जाएंगे, बर्फ गिर रही है, जनवरी का महीना, ये लोग हम नहीं जानते, हमारा मस्जिद का कानून नहीं, ये तो बहुत हसास जगह है, यहाँ ऐसे लोग आप निकलो निकलो। भैया इमाम जो है ये हमारा, अरे मैं इमाम को नहीं जानता, इमाम की ड्यूटी अलग है, मेरी ड्यूटी अलग है। मैं इमाम को ड्यूटी नमाज पढ़ाने की है, मेरी ड्यूटी तुमको निकालने की है। खैर उससे तो हमारा बिस्तर, हमारे जो चीजें जब 6-7 साथी थे वो निकाला और निकाल कर हमें बाहर कर दिया, दरवाजा बंद कर दिया और वो तो अपनी कार लेकर चला गया। अब हम सोचने लगे यार क्या करें, कहाँ जाएं, बैठे हुए थे भी कहाँ बैठे थे, जब बाहर वुजू करने की जगह होती है, थोड़ा साफ वाफ करके तो कम्बल उम्बल बिछा कर सब जो है बैठे वहाँ। और चूंकि मुझे सख्त बुखार था तो साथियों ने कहा कि मौली साहब तुम जो है बीच में बैठ जाओ, इसलिए आप काम में पैनाडोल पर पैनाडोल लिए जा रहा था सफर, और सफर में आदमी को मामूली सी भी तकलीफ हो तो बहुत महसूस होती है, और वो इतना लंबा सफर बैठे हुए थे। अब मौत की आहट हमने उस सफर में सुनी, मौत की आहट, बस अब मरे तब मरे, अब मरे तब मरे। एक आदमी आया, उस आदमी का चेहरा अब तक, यानी मैं अगर उस मजमे में से देखूं ना तो मैं उसको पहचान लूं, क्या ये आदमी था। सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। तबलीग जमात? हाँ भाई। तो तुम यहाँ बैठे हो सड़क पर, मैं तो मर जाऊंगा, तुम क्या करें, हमको तो इमाम साहब ने निकाल दिया, वो मौजूद साहब ने निकाल दिया, ये फरमाया चलो मेरे साथ चलो, मेरे साथ चलो। खूब याद है मुझे, उस अकेले ने हमारा सारा सामान उठाया, यहाँ यहाँ मैं उठा कर, नहीं नहीं तुम मेरे पीछे पीछे चलो, मर जाओगे मेरे पीछे पीछे चलो। भाई तू कौन है, जो चलो मेरे पीछे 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 चलो। खैर हम चलते गए, एक बस आई, उस बस में बिठाया, उस बस के अंदर लोग थे, तो हमें डर नहीं कि चलो हम भी हैं, लोग भी हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता एक उतरा, दूसरा उतरा, तीसरा उतरा, बस खाली हो गई तो टेंशन और बढ़ा, यार अब तो हम अकेले हैं और ये है पता नहीं कहाँ ले जाए गए। चलो शहर से बस गुजर रही थी तो ये भी था कि शहर है, थोड़ी देर के बाद शहर भी खत्म हो गया, जंगल भी गुजरने लगी, अब टेंशन हो। हमने कहा यार वहां मरते तो ये भी शायद मारेगा हमको। भाई तू कौन है, ये फरमाया मत पूछो, आप चलो मेरे साथ। आप कहाँ ले जा रहे हो हमको, अरबी में बात कर रहा था, आप कहाँ ले जा रहे हो हमको, ये फरमाया तुम चलो। भाई चलो लेकिन कहाँ जाना, बस तो बराबर चल रही है, शहर में खत्म हो गया, बस्तियां खत्म हो गई, अब तो जंगल आने लगी। वहां जाकर एक बहुत बड़ा होटल था जहां बादशाह रुका करते थे, गुजारा उमरा सब वहाँ ले गया। वहाँ जाकर जो है उसने कमरे वगैरह दिए हमको, और अब हम शबे जुमा थी तो हमने कहा कि कमरे तो अच्छे हैं लेकिन कल जब निकलेंगे पेमेंट करना पड़ेगा तो पूरे साल का खर्चा निकल जाएगा, यानी पूरा साल का जो पैसा लेकर आए हैं ये होटल तो ऐसा है। तो मैंने साथी से कहा कि काम करो, अल्लाह ताला ने भेजा है, और उसने कहा खाना पीना हो तो नीचे खाना फ्री है, जो जितना खाना हो, इशारा करके वो चला गया। अरे भाई तू है कौन, अगर पूछो मत, एक ही जवाब देता था, पूछो मत। दो कमरे दिए, 6 आदमी थे, 3-3 हो गए, बहुत गरम गरम पानी, सब जो 15 दिन के कपड़े धोने के बाकी थे वही धो लिए, शायद उस होटल में किसी ने कपड़े धोए नहीं होंगे जितने हमने धोए, धो धुला कर फारिग हो गए। अब जो है जोहर के जुमा के लिए उतरना है, भाई दुआ करो अल्लाह ताला आसान करे, पता नहीं क्या मामला होगा। वहाँ काउंटर पर गए, मैं कितने पैसे हुए, तो उसने कहा तो कौन से कमरे में थे आप लोग, रूम नंबर खुला, रूम नंबर, ये तो इसमें तो लिखा हुआ है पेड, आपने पैसे दे दिए इसलिए आपसे कोई पैसा नहीं है, आपको पैसे दे दिए आप जाओ। चलो निकल गए हम, अब कहाँ जाने, सामने मस्जिद दिखाई दी, वहाँ गए। वहाँ जब गए तो वहाँ तो नमाज वमाज पड़ी, वहाँ वो मिला सलाम अलैकुम, वो जिन्नत था, वो मिला सलाम अलैकुम, वालेकुम सलाम। अच्छा भाई आपका क्या प्रोग्राम है आप लोगों का, ये फरमाया फिर हमें तो यहाँ को ठहरने देता नहीं, हम तो फ्रांस जाएंगे। बोले आज शाम को फ्रांस की फ्लाइट है, चलो टिकट लो। टिकट भी लिया, अंदाजा है तो पैसा भी उसी ने दिया टिकट का, सामने एयरलाइन थी एयर फ्रांस, सबसे पहले हवाई जहाज में बैठने वाला मैं एयर फ्रांस में बैठूँ, सबसे पहले हवाई जहाज में बैठ, यहाँ से हम जब मक्का गए तो बैशिप गए थे, बाप से ही बैशिप आए। अब वहाँ जाकर अब सामान हमारे पास ज्यादा, एयर फ्रांस वालों का मामला है कि भी इतना ही सामान ले सकते हो,
वो आदमी आया और उस आदमी ने जो है वो सारा सामान तुलवाया और जो है हमारे साथ तोशा भी कर दिया और ये भी कर दिया, अस्सलाम वालेकुम फ़ियामानिल्ला ला तंसुना फिर दुआ कहकर चला गया। अरे भाई तुम मुसाफा तो कर, लेकिन बाद में मिलेंगे फिर, ये कहकर चला गया। ये अल्लाह की मखलूक सयाहुन फिल अर्ज, ये मामला हुआ है उमर के साथ, ये मामला हुआ है तमीमदारी के साथ। तमीमदारी बहुत खूबसूरत थे सहाबा में, दो सहाबी बहुत खूबसूरत थे, जरीर इब्न अब्दुल्ला और तमीमदारी। जरीर इब्न अब्दुल्ला को सहाबा इस उम्मत के यूसुफ कहते थे। हजरत उमर ने इन पर पाबंदियां लगाई थी, ये लगाई थी पाबंदियां, मस्जिद नब्बे में आना हो तो बुरका पहन के आओ, निकाब डालो, और बगैर निकाब के आए तो दूर पड़ेंगे, मिटाई होगी। ये दोनों पर लगाई थी, ये तमीमदारी। इनको दावत देने वाले थे जिन्नात। मेरे वाले साहब रहमतुल्लाह ने एक बात बताते थे कि बेटा इखलास के साथ अगर हम दीन का दावत का काम करेंगे तो ऐसे लोग जिन लोगों तक हम पहुंच नहीं सकते, उनका हमारी बात पहुंचेंगे नहीं सकते, मजबूर है वहां तक पहुंच ही नहीं सकते। अल्लाह ताला जिन्नत के जरिए से उनको हिदायत दे। और ये किस्सा हुआ मेरे वाले साहब के साथ। रात को 2:30 बजे हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने हमारे अब्बा को बुलाने के लिए भेजा। 2:30 बजे सर्दी की रातें, मैं छोटा सा था, किसी ने दरवाजा खटखटाया। अम्मी ने कहा अब्बा तो तुम्हारे बहुत गहरे सोए हैं, तुम जाओ देखो कौन है। तो देखा तो कोई मेवाती था। मैंने कहा भाई मेवाती है कोई, क्या काम है? ये तो हजरत जी बुला रहे हैं, ये किस्सा बयान कर रहा हूँ, किसी को कहना मत, रास्ते का रखना, ये बहुत बहुत रात का किस्सा है, लेकिन नहीं मेरे साथ हुआ है। तो अब्बा कहते थे, अब्बा तो सोए हुए थे, मैंने मेरे अब्बा को जगाया, अब्बा हजरत जी बुला रहे हैं। अब 2:30 बजे हजरत जी बुला रहे, 2:30 बजे सर्दी के रातें। अब्बा ने कहा तो कोई खास मामला है जो हजरत जी ने बुलाया है, मैंने हजरत जी नहीं बुलाते ऐसे वक्त में, मुलाकात के वक्त होता है। चुनांचे अब्बा ने कपड़े पहने, थैली उनकी थैली साथ रहती थी, थैली ली और फिर जब मैं लेके चला तो फिर वो मेवाती जो आए थे बुलाने के लिए हजरत जी ने भेजा था, ये फरमाया कि भाई हमारे साथ मैं लेके जाऊंगा। अब्बा ने कहा नहीं नहीं मैं मेरे बेटे यूनुस के साथ जाऊंगा, तुम भी चलो हमारे साथ, यूनुस भी रहेगा साथ। वहां गया तो वहां जाने के बाद कमरे में जो गए तो हजरत जी रहमतुल्लाह अलैह बैठे अकेले, और सामने लंबी लंबी दाढ़ियां अमामे लोग बैठे हुए थे, पुराना मरकज था उस वक्त। तो अब्बा तो सलाम करके बैठ गए, साथ में मैं भी बच्चा था, ये चीज हमें कहा पता चले कि क्या चीज है। मैं भी चला गया, हजरत जी पहचानते थे मौलाना का बेटा है ये। तो हजरत जी ने पान खाते हुए कहा भाई मौले अमर, ये जिन्नात आए हैं और ये अफगानिस्तान से आए हैं और ये कहते हैं कि हमें कुछ दावत की बात समझा दो, कुछ बता दो। तब मुझे तो कुछ आता नहीं, हजरत जी कहते मैं तो क्या बयान करूं, दावत की जुबान तो तुम हो, मैं थोड़ी बयान कर दें। तुम्हारे अब्बा जो हजरत जी जैसे ऐसे बैठे थे, सारे जिन्नात सामने बैठे हैं, और वो जिन्नात का नाम लिया तो हमारा भी पेशाब निकल गया। अरे मैंने कहा यार ये अब्बा कहाँ ले आए, आदि फितरी चीज है ना। तो अब्बा ने जो है कुरान की आयतें पढ़ी, और कुरान की आयतें पढ़कर उनके सामने जो बात करनी थी वह बात की, बात हो गई, तश्कील हो गई उनकी, कभी अल्लाह के रास्ते की नकलो हरकत करनी है, ये करना है, वो करना है। लोगों को पहली बात बतानी है तो खुलासा कला दिए, लोगों को पहले बात बताओ, लोगों के साथ अच्छा सलूक करो। फिर हो गया, हजरत दुआ करी, हजरत दुआ कराने के बाद हजरत रहमतुल्लाह ने उनको पूछा कि भाई आपके हम क्या खिदमत करें, क्या पसंद करते हो आप? तो उन्होंने कहा हमें केले खिलाइए। रात को केले कहाँ से लाएंगे भाई? तो हजरत ने कहा हाँ, आज केरला से केले आए हैं। केरला के केले होते हैं छोटे छोटे, तो केरला से हाजी अब्दुल सत्तार ने केले भेजे, हाजी अब्दुल सत्तार से उन्होंने केले भेजे। हाँ वो उस वक्त में खिड़की होती थी मशहूर मशहूर के कमरे में ही, वो खटखटती हजरत जी ने, अंदर से आपाओं ने पूछा क्या भेजे, ये कहा आज केले आए हैं, वो कर्तन के कर्तन वो भेजो। चुना जो उन्होंने अंदर कर दिया, वो खोले तो
तो साहब जिन्ना तूने केले खाए लेकिन छिलके के साथ, छिलके उतार कर नहीं, छिलको जब रात जाने तो मेरे अब्बा ने कहा, वाले साहब ने कहा कि हजरत आप जो है इनसे इतना कह दें कि भाई सिर्फ हमारा काम यह है लोगों को भली बातें बताना, बुरी बातों से रोकना, लेकिन अखलाक ये बहुत ऊंचे हैं। तो हजरत ने फरमाया तीन नसीहतें हमारी याद रखना, एक तो है कि किसी से लड़ना भिड़ना नहीं है, हमारी शरीयत में ये नहीं है। दूसरा अखलाक के साथ लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाओ हिकमत के साथ, उदु इला सबील रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़ वल हसना, यह आयत पढ़ी हजरत ने। और चौथा कि कहीं पर भी कोई तुम्हें मिले जिसका तुम नफा पहुंचा सकते हो, किसी एतबार से नफा पहुंचाओ, नुकसान मत पहुंचाओ। बैच के हम मेरे हाथ पर बैच ये किस्सा हुआ, ये चूंकि मेरे सामने किस्सा हुआ है, आमतौर से ऐसी बातें घरेलू हम तो क्या नहीं करते, इस किस्से को बहुत पूछते हैं। हाँ, तो तमीमदारी के साथ भी ऐसा ही किस्सा हुआ। रात को सोए हुए थे और जिन्नात उनका अंगूठा पकड़ हुई हिला दी, डियर अय्यूब में वहाँ एक इलाका था उसका नाम था सफूरा, तो वहाँ सफूरा में कपड़ा बनता था, ये कपड़ा लेने जाते थे इसलिए सफारी, सफारी है ना कपड़ा, वो वहीं से चला है, तो वहाँ वो कपड़ा लेने जाते थे तमीमदारी। और जिन्नात जो पाँव हिला दी, सोने नहीं देंगे, सोने नहीं देंगे, सोने नहीं देंगे। तमीमदारी ने कहा था तो बड़ा परेशान कर रहे थे, डियर अय्यूब एक इलाका था, वह एक बहुत बड़ा राहिब था, वहाँ तमीमदारी चले गए और तमीमदारी ने जाकर कहा भी मुझे तो जिन्नातों ने परेशान कर रखा है, क्या क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि मेरा ये अंगूठा पकड़ के हिलाते हैं और कहते जा मदीना जा, मदीना जा, मदीना जा। अरे मदीना है कहाँ, यू कब तू निकल यसरफ, मदीना जा, तुम्हें क्या करूँ। वो राहिब ने कहा इज्जत आबरू के साथ तू मदीना चला जा, बस ये तश्किल है तेरी, ये जिन्नत तुझे सोने नहीं देंगे, कभी जिन्नत आपकी तश्किल करे ना तीन छिलने की तो मना मत करना, निकल जाइयो। चुनाची तमीमदारी कहते हैं कि मैंने जिन मदीना का इरादा कर लिया, जब मैंने मदीना का इरादा किया जब मेरे दिल में आया कि वाह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तो मैं हदिया ले जाऊं, क्या हदिया लूं, बाजार में गया दमिश्क के, तो वहाँ लालटेने रखी हुई थी फानूस है ना ऐसे चीज़ें खूबसूरत, एक खरीदी, दो खरीदी, तीन खरीदी, चार खरीदी, और मैं जो है उसको लिया तो दुकानदार बहुत होशियार था, उसने कहा ये बगैर तेल के नहीं जलेगी, तेल भी ले ले, उसको धंधा करना था तेल भी ले। तो तमीमदारी ने कहा नहीं नहीं तेल तो मैं वहाँ मदीना से खरीदूंगा, कहाँ उठा के ले जाऊँ, यहाँ से रवाना हो गए। अब रवाना हुए तो कहाँ दमिश्क और कहाँ मदीना मुनव्वरा, बहुत लंबा सफर, और ऊँटनी पर अकेले, खूबसूरत आदमी, नौजवान आदमी, कोई नहीं अकेले। तमीमदारी कहते हैं कि रवाना तो हो गए, लेकिन जिन्नत कहा था कि जब तक तो मदीना पहुंचेगा नहीं हम तुझे छोड़ेंगे नहीं, तो मदीना जा। जिन्नतों की दावत पर ही मुसलमान हुए तमीमदारी। अब मैं रास्ते में भूख भी लगती थी, जिन्नत नुसरत वाली जमात बनकर आते थे, नुसरत वाली जमात होती है ना, केले भी ला दें, खजूर भी ला दें, भाई हमारा आदमी यहाँ तक मदीना मुनव्वरा पहुँचा। अब मदीना मुनव्वरा पहुँचा थका हारा, नाखून भी लंबे हो गए, बाल भी लंबे हो गए, बहुत ही कमजोरी, वहाँ पहुँचा मदीना वालों ने देखा कोई अजनबी आदमी आया है, तो मदीना वालों ने कोई ध्यान तो दिया नहीं, लेकिन जब मैं बैठा रहा देखता रहा और मदीना की मस्जिद नबी जो भी कच्ची थी, मैं देखता रहा, लोगों से मैंने पूछा अय्युकुम मोहम्मद, तुम्हारे में मोहम्मद नामी आदमी कौन है, खामोश रहे, ये दरवाजे से आएंगे, मगरिब का वक्त होगा अभी दरवाजे से आएंगे। मैं बैठा रहा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले, जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले मैंने आपका चेहरा देखा, आपका चेहरा देखते ही इस्लाम मेरे दिल में दाखिल हो गया, चेहरा देखकर, और मेरे दिल में आया कि झूठे का चेहरा नहीं है, सच्चे का चेहरा है। अब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मगरिब की नमाज़ पढ़ी, मगरिब की नमाज़ पढ़ाने के बाद मैं चला गया, हजरत मैं इस तरीके से आया हूँ, जिन्नातों ने मुझे दावत दी और मैं यहाँ आया हूँ, तो आपने फरमाया हनी अल्लाह मुबारक, कलमा पढ़ लिया, मुसलमान हो गया।
अब वो हदिया ले गया था फानूस वगैरह, तो मेरे दिल में ये आया था चलो मैं थका हुआ हूँ कोई थोड़ा ठीक ठाक करके दूंगा। तो मैंने ईशा की नमाज पढ़ी अंधेरे में, फजर की नमाज पढ़ी उनके साथ जैसे वो पढ़ते थे पढ़ी, मैं तो नौ मुस्लिम था अंधेरे में। तो मेरे दिल में ये बात आई कि ये फानूस वगैरह हुजूर को हदिया दूँ, इससे अच्छा मस्जिद को हदिया दे दूँ। असर की नमाज के बाद मैं चला गया बाहर और मैंने तेल खरीदा, उसमें तेल डाला और बगैर किसी से पूछा नहीं, किसी को से मशवरा नहीं किया, किसी को कुछ नहीं, और एक फानूस यहाँ लगा दिया, एक यहाँ लगा दिया, एक सहाबा देख रहे थे, किसी ने मुझे मना भी नहीं किया। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है मगरिब की नमाज पढ़ाने के लिए निकले तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि ओहो हमारी मस्जिद में चिराग, हमारी मस्जिद में ऐसा तो कभी हुआ नहीं, पहली मरतबा, भैया किसने किया सब। तो एक साहबी ने कान में कहा कि वो कल जिन्नात वाला आया था ना उसने किया। मैं दूर बैठा हुआ था, तेजारी कहते हैं कि मैं तो दूर था लेकिन मैं समझ गया कि मेरे बारे में, अब मुझे घबराहट ये हुई कि मैंने मशवरा भी नहीं। मौलाना यूसुफ जहर रहमतुल्लाह अलैह जब किस्सा सुनाते थे तो मौलाना कहते थे कि कभी कभी साथी मुखलिस होता है और बगैर मशवरे के तो काम कर लेता है, तभी अल्लाह उसे कबूल कर लेता है। ये हमारे यूसुफ जहर रहमतुल्लाह अलैह पॉइंट निकालते थे इस किस्से में, मुखलिस है, किसी ने पूछा नहीं लेकिन कर लिया, अल्लाह ने उसको पकड़ लिया। अब मगरिब की नमाज हो गई, मगरिब की नमाज होने के बाद आपने वही बैठे बैठे मुसल्ले पर आई नीम हो तेरी, मेरा नाम जो आया भरे मजमे में, मैं घबराया कि आज तो पिटाई होगी या मदीना से निकलना पड़ेगा। और आई नीम अल्लाह ताला लड़के दे ना तो जरीर भी नाम रखना और तमीम भी नाम रखना, ये बरकती नाम है, समझे आप। हाँ अरे हाँ तो बोलो यार, अहमदाबाद तो लड़के पैदा होते ही नहीं होते। अब मैं आया, सारे सहाबा देख रहे हैं, मैं बैठ गया, बैठते ही मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक बात की, क्या सर आप अभी कुछ मत बोलना, पहले मेरी सुन ली, ये मैंने किया है, आप मस्जिद के मुतवल्ली हैं, मैंने आपसे पूछा नहीं, हालांकि पूछना चाहिए, कुछ भी मैंने बस पूछा नहीं, बगैर पूछे बगैर मशवरे के काम मैंने कर लिया, बस एक दरख्वास्त है, अगर खैर है तो ये अल्लाह की तरफ से है और अगर शर है तो मेरी तरफ से है, माफ़ कर देना मुझे। आपने क्या जवाब दिया, ला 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 तमीम ये बात नहीं है, बल्कि तेरे इस काम से मुझे इतनी खुशी हुई, इतनी खुशी हुई कि अगर कोई मेरी बेटी होती तो मैं तुझे अपना दामाद बना लेता। ये जुमला हुजूर ने कहा कि मेरी बेटी होती मैं तुझे अपना दामाद बना देता। जब ये जुमला हुजूर ने कहा तो पीछे साहब बैठे थे नौफल, हजरत नौफल नाम आता उनका हदीस में, ये खड़े हो गए, या रसूल अल्लाह बना तो ना बना तक, हमारी बेटियां जो है वो आप ही की बेटियां हैं, मेरी बेटी उम्मे मुगैरा है, ये बेवा हो गई है, तो आप चाहे तो सूरत निकाह करा दें। आपने फरमाया बहुत अच्छा, चुनाचे तमीमदारी वही बैठे हुए थे और उम्मे मुगैरा से पूछा गया, ये बेवा हो गई थी, चुनाचे फरमाया कि इनके साथ चुनाचे उम्मे मुगैरा के साथ तमीमदारी का निकाह हो गया, नौ मुस्लिम का, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकाह पढ़ाया। अब ये जोड़ा चला, ऐसा चला ऐसा चला, तारीख की किताबों में लिखा है, ऐसा चला कि मदीना मुनव्वरा के मालदार जोड़ों में शुमार होता था और हजरत उमर के खास लोगों में। शब कदर जब होती ना, शब कदर 27 शब नहीं, शब कदर यानी आखिरी अशरा जब शुरू होता तो हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अनु कहते भाई देखो भाई वो तमीमदारी ने वो जोड़ा पहने, एक जोड़ा था इनके पास जो सिर्फ शब कदर में पहनते थे, एक जोड़ा था सिर्फ, पूरा साल वो जोड़ा पेटी में रहता था, सिर्फ वो शब कदर जब होती तो जब ये आखिरी अशरा शुरू होता तो हजरत उमर जो कहते भाई देखो वो जोड़ा पहन रहा, कहते तो तमीमदारी ने कह दिया था अपनी बीवी से उम्र वगैरह से कि देखो अब ये आखिरी अशरा शुरू हो रहा है वो जोड़ा निकाल के रखो, जब वो विषय में कदर में पहनूंगा। चुनाचे वो साहब उनको देखते रहते थे, क्या हजरत उमर कहते थे कि देखो भी वो जोड़ा पहन कर आए कि नहीं, जिस दिन वो जोड़ा पहन कर आते ये समझा जाता है कि आज शब कदर है। फिर बाद साहब पूछते कि भाई आपको पता कैसे चलता है, बोले मुझे पैसा पता ऐसे चलता है
कि सारे फरिश्तों की खुशबू अलग है, जिब्रील की खुशबू अलग है। जिब्रील की खुशबू सुनता हूँ पता चल जाता है कि ये, चूंकि जिन्नात के दो दिन का मामला भी हुआ था ना मदीना मुनव्वरा में, आग लगी तो हज़रत उमर ने कहा जाओ तभी आग बुझाओ, अरे मैं कहा हज़रत उमर ने कहा कि दुर्रा मारूंगा आग बुझाओ, चुनाचे वो यूँ करते करते आग को धक्का देते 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 पहाड़ पर गए, मोर पहाड़ के अंदर आग को दाखिल किया। अब भी वो पहाड़ मौजूद है और उसका काला निशान भी अब तक मौजूद है, अभी तक हुकूमत ने उसको तोड़ा नहीं है, अब तोड़ने की तैयारी में वो लोग, अभी तोड़ा नहीं है लेकिन तोड़ने की तैयारी में, वहाँ कोई बिल्डिंग बनानी है, कोई प्रोजेक्ट बनाना है, इनके तो यही है कोई प्रोजेक्ट मिल जाए तो तोड़ देते हैं ये लोग, तैयारी में है। तो वहाँ और वो भी अंदर चले गए, हज़रत उमर को फिक्र हुआ कि भाई चलो आग तो गई, आग लगी थी पूरे मदीना में, तो धक्का देते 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 एक सहाबी ने हज़रत उमर से कहा भाई जिन्नत वाला था जिन्नत ही ले गए इसको, भाई जिन्नत दावत दी थी तो जिन्नत ही ले गए। थोड़ी देर के बाद कुछ दिन बाद हज़रत तमीम दारी वापस आई, हज़रत उमर ने कहा कि हाँ देखो अल्लाह ताला ने वापस भेज दिया इसको, ये जिन्नत की दावत। एक नहीं बहुत किस्से हैं, ये तो मैंने मुख्तसर बयान किया है। मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने, खैर मैंने तो है तो साहबा से किस्सा नहीं लिया, बिखरे मोती में लिखा है मैंने, किसी जिल्द के अंदर ये किस्सा मैंने इस तफसील से तो नहीं लेकिन कुछ हवालों के साथ तारीख की किताबों के साथ मैंने लिखा है। तो मैंने क्या कहा, अचानक का खैर और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत शफकत थी हुजूर को हमारे साथ, कभी भी किसी को बुरा नहीं सोचते थे। और आपको मैं एक बात बताऊं, अरे भाई बुरा तो नहीं मानोगे, एक खरी खरी बात बताऊं, अमल करोगे इंशाल्लाह, आज अल्लाह की मदद हमारे साथ क्यों नहीं आती, एक सवाल है, आज हमारी दुआएं कबूल क्यों नहीं होती, एक सवाल है, उसका जवाब दे रहा हूं। सहाबा को रजी अल्लाह अजमईन का जो लकब मिला वो क्यों मिला, नमाज बहुत पढ़ते थे नहीं, कुरान बहुत पढ़ते थे नहीं, तहज्जुद बहुत पढ़ते थे नहीं, खैर खैरात बहुत करते थे नहीं, अपने हद में रहकर अहकामात पूरा करते थे, कुरान अपने हद में पढ़ते थे, ये नहीं 15 कुरान खत्म किए, 25 कुरान खत्म किए, 21 कुरान खत्म किए, ये नहीं था वहाँ। तो ये लकब क्यों मिला, ले सलामत सुदूरहिम, उनके दिल पाक साफ थे, एकदम पाक साफ, ये उलमा ने लिखा है, ले सलामत सुदूरहिम, उनके दिल पाक साफ थे इस वजह से उनकी दुआएं कबूल होती थी। आज हमारे दिल पाक साफ नहीं है, दिल के अंदर हसद कीना कपट गिबत बदगुमानियां ये भरी हुई है, इसलिए हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, इसलिए हमारे मसले भी हल नहीं होते। जब तक अल्लाह ताला से कल्ब सलीम नहीं मांगोगे, इसीलिए कुरान में कहा इल्ला मन अतल्लाह बिकल्ब सलीम, कल्ब सलीम के साथ जो आएगा हम उसको नवाजेंगे, कल्ब सलीम मांगो अल्लाह से। और मैं मिसाल देता हूं, आपका ये कुर्ता है मामूली पखाने लग गया, अब इसके ऊपर आप 1 किलो ऊंट डालो, 1 किलो संदल डालो, 1 किलो गुलाब डालो, 1 किलो शमामा डालो, लेकिन बदबू ही गालिब रहेगी, गंदगी ही गालिब रहेगी। हाँ इसका आप धो लीजिए, साफ कर लीजिए, सुखा दीजिए, 1 कतरा उसका डालिए, चमक जाएगा। तो हमारे दिलों में जो मैल भरा हुआ है आप जितना भी करो अजर मिलेगा लेकिन कबूल नहीं होगा, इसलिए दिलों की सफाई जरूरी है। इसीलिए साहब इतने वक्त, इसलिए आप देखो सारे अंबिया हैं, हर नबी के अल्लाह ने तारीफ की, लेकिन इब्राहिम अलैहि सलाम के बारे में क्या कहा, وَإِنَّ مِنْ شِيَعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ إِذْ جَاءَ رَبَّهُ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ, हमारे पास कल्ब सलीम लेकर आया वो, हर नबी कल्ब सलीम वाला था लेकिन ये टॉप थे, उनके कल्ब सलीम की वजह से उन्हें जो टॉप लेवल मिली, हुजूर भी मिल गए, इस्माइल भी मिल गए, इसहाक भी मिल गए, मक्का भी मिल गया, बैतुल मुक़द्दस भी मिल गया। ये इसलिए अपना दिल साफ रखो, आज हमारे दिल साफ नहीं है। हर आदमी सोच ले अपने दिल के बारे में, फला तज़क्कू अनफुसकुम हुवा आलमु बिमन इत्तका, क्या मतलब इसका तर्जुमा नहीं कर रहा हूँ, फला तज़क्कू अनफुसकुम
हुआ आलम बनितगा, ज्यादा डेंगे मत मारो। वो जानता है कौन कितने पानी में है, यह है इसकी तर्जुमानी। हुआ आलम बनितगा, वो जानता है कौन कितने पानी में। हम अल्लाह कदम जानते हैं। सलफ सालेहीन एक दूसरे को नसीहत करते थे, कहते थे नसीहत करो, क्या लिखते थे, यालम सिर्रकुम वजहरकुम वयालम मा तक्सिबून। तुम्हारा जाहिर भी वो जानता है, तुम्हारा बातिन भी वो जानता है, तुम जो करते हो वो भी जानता है। मैंने बयान अरबों में किया, कल्बे सलीम का अरब हिस्किया मार पर रोने लगी। ओहो के शेख ने क्या कहा, आज हमारे दिल में वो दिलों के अंदर तेरी बीवी की बुराई होगी, कभी भाई की बुराई होगी, कभी दादा की बुराई होगी, कभी मौली साहब की बुराई होगी। तो ऐसे दिल वाले को अल्लाह पसंद नहीं करता, बस ये हमारे हबा मंसूरा है, हमारे यहाँ से कोई वैल्यू नहीं। इसलिए अपना दिल साफ रखो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, मेरे सामने किसी की बुराई मत करो ताकि मेरे दिल में तुम्हारे बारे में कोई कदूरत न रहे, मेरा दिल साफ रहे। या फरमाते थे साहब आपको, इसी दिल की सफाई के साथ हुजूर ने काम किया। उम्मत पर शफ़क़त, शफ़क़त। दुनिया से जा रहे हैं और दुनिया से जाते हुए जिब्रील आए, हजरत लेने के लिए आए हुए, फरिश्ते भी आए हैं, आप चलें तो हुजूर क्या फरमा रहे हैं, मैं तैयार हूँ, रेडी। मुझे जरूर इतना बता दो मेरी उम्मत का क्या होगा। ये मोहब्बत शफ़क़त, मेरी उम्मत का क्या होगा। बीवी है, बच्चियां हैं, नवासे हैं, किसी का नाम नहीं ले रहे, मेरी उम्मत का क्या होगा। अरे मैं पूछ के आता हूँ, पूछ के आए, इनका अल्लाह ताला सलाम कह रहे हैं और ये कह रहे हैं कि अपनी उम्मत का टेंशन न लो, आपकी उम्मत के बारे में मैं आपको खुश कर दूंगा। भला सो भाई हफ्ते का रब्बू का फतरबा, मैं खुश कर दूंगा, आप टेंशन न लो। ये शफ़क़त। हर नबी को एक दुआ का चांस मिला, एक दुआ सिर्फ, आप जो मांगोगे आपको दे दिया जाएगा, सिर्फ एक दुआ। बाकी दुआएं कबूल करेंगे नहीं करेंगे वो जो अल्लाह का कानून अलग, एक कानून ये कि जो मांगोगे मिल जाएगा। जिब्रील सलाम आएगा तो आपका भी हक है, मांग लीजिए। तो हुजूर क्या कह रहे हैं, जिब्रील मेरा हक है, क्या जमीन पर मांगना जरूरी है, मदीना में मांगू, देता हक का हक है। तो अल्लाह से कहो तो मैं यहाँ नहीं मांगता, हशर के मैदान में मांगूंगा, नहीं मांगी। साहबा ने पूछा कि हजरत हशर के मैदान में क्या मांगेंगे, ये मेरे हक है, मेरे जैसे सारी उम्मत को जन्नत में दाखिल करा दूंगा। ये शफ़क़त है। वो दुआ मांगी नहीं, आप देखो किताबों में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत पर शफ़क़त की वजह से मस्जिद नबी में कभी अजान नहीं दी। हालांकि अजान तो बहुत बड़ी दावत है, नमाज पढ़ाते थे तो अजान नहीं दे सकते, अजान नहीं। साहबा कभी कभी कहते थे कि हजरत अजान दे, नहीं। अब फुकहा कहते हैं अजान क्यों नहीं दी, सफरों में अजान दी है। जैसे सफर में किसी जगह गए, ये अजान देना किताबों में आता है कि वहाँ सफर में अजान दे दी, साहबा मशहूर है तो अजान दे दी, लेकिन मस्जिद में नबी ने। वजह ये कि मैं अजान में कहूँगा हैया अल फला हैया अल फला, और अगर कोई गफलत की वजह से ना आया तो तब और बर्बाद हो जाएगा। नबी ने बुलाया और नहीं आया, नबी ने बुलाया नहीं आया। शफ़क़त। इसलिए आज का सबक खास है, अपने दिलों की दुनिया को आबाद करो, साफ रखो, मामला अल्लाह के साथ क्लियर रखो। आप जो दुआ मांगोगे अल्लाह ताला कबूल करेगा। साथ जितने भी वक्कास मुस्तजाब दुआ थे, उनकी दुआ तीर बहादुर कबूल होती थी, लेकिन जब हालात आए और साथियों में तोड़ हुआ तो यही साथ जितने भी वक्कास थे इनकी दुआ ऐसी कबूल होती थी। मस्जिद नबी में बैठे हुए एक आदमी ने आकर तलहा और जुबर को गाली देनी शुरू कर दी। साद इब्ने वक्कास ने कहा भी खामोश हो जा, तो गाली मत दे, ये बड़े लोग थे, मैं उनको पहचानता हूँ, हुजूर से मैंने सुना है जन्नती हैं ये लोग। तो बात आज तो कोई नबी नहीं हो, ये कहकर फिर गाली दी। तो कहा अब अगर तूने गाली दी मैं दुआ करूँगा तेरे लिए, फिर गाली दी। तो साद इब्ने वक्कास ने दुआ के लिए हाथ उठाए, अल्लाहुम्मा अहलिकहु अलान, ऐ अल्लाह इसे अभी हलाक कर दे। बस इतना कहना
और फौरन सहाबा इधर उधर बिखर गए, सब भाग गए, सब इतना अल्लाहुम्मा अहलिक वलान, अभी हलाक कर। चुनांचे एक ऊँटनी मजनूना, नाका मजनूना, ये मदीना मुनव्वरा से दौड़ते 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 बाबू सलाम से दाखिल हुई। ये बाबू सलाम जो है ये सबसे पुराना दरवाज़ा है मस्जिद नबवी का, बाबू सलाम और बाबुल बकी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मस्जिद की लंबाई, मस्जिद की चौड़ाई इतनी ही थी, इसीलिए वो दरवाजे दोनों बाकी रखे। सबसे पहले बाबू सलाम पर ऊँटनी बैठी थी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जब हिजरत करके आए थे वहीं बने नज्जार रहते थे, सलमा का मकान भी वही था। सलमा वाला किस्सा मैंने शायद बयान किया है नहीं किया, बहुत अजीब गरीब किस्सा है, किस और कुरान करेंगे। सलमा का मकान भी वही था बाबू सलाम पर, फिर वहाँ से उठकर वो उठनी गई है बाबुल बकी पर, वहाँ अब वही अंसारी का मकान था। ये सलमा वाला मकान यहाँ था, अब्दुल मुत्तलिब की वालदा थी सलमान, जब सलमा और उसका किस्सा मैं बहुत तफसील से बयान कर चुका हूँ, अब तो वक्त नहीं है बयान करने का, दूसरे वक्त में अल्लाह लाएगा इंशाल्लाह तो बयान करेंगे, लेकिन सुनने दे पाए सलमा। इसलिए किताबों में सलमा वाला किस्सा ही लोग लिखते हैं, ये सलमा वाला किस्सा ये अब्दुल मुत्तलिब की वालिदा थी। तो चूँकि हुजूर का रिश्ता हुआ ना, तो वही जो वो ठहर गए वो, तो ये अब कहते हैं बाबू सलाम से उठनी आई और लोगों के चेहरे सुनने शुरू किए। इसके पास गई, इसका सर पकड़ा और उसे ऐसा पटका जैसे धोबी घाट के ऊपर कपड़ा धोता है ना आदमी, ये वही मर गया। ऐसे मुस्तजा वो दावत थे, लेकिन जब हालात आए तोड़ हुआ, आपस में दिल फटे, ये हुआ तो बैतुल्ला पर जाकर मुल्तजम पर जाकर दुआ मांगते थे, आवाज़ आती थी तुम्हारी दुआ कबूल नहीं होगी, पहले अपने दिलों को साफ करो, तुम्हारी दुआ कबूल नहीं होगी। हालांकि हुज़ूर ने कहा था मुस्तजाब दुआ है, तुम्हारी दुआ कबूल नहीं होगी, पहले अपने दिलों को साफ करो। इस पर साद इब्ने वक्कास बहुत रोते थे, ये कहते थे कि दिलों के लिए सलामत सुदूरहिम, आज अल्लाह ने हमसे नेमत उठाई दी, इसलिए याद रखना अपने दिलों की दुनिया को आबाद करना है। कल्ब सलीम, एक दुआ मांगने की, ए अल्लाह तो हमें कल्ब सलीम अता फरमा, ए अल्लाह तो हमें कल्ब सलीम अता फरमा। कल्ब सलीम मांगोगे तो कुरान का जुमला आ जाएगा और उसमें सारे कौल आ जाएंगे जो उलमा ने लिखे हैं, कल्ब सलीम अता फरमा। इसलिए दावत के काम को अपना काम बनाना, अहकाम को पूरा करना और अखलाक के साथ रहना, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों पर चलना। और मैं आम तौर से लोगों को हदिया देता हूँ, औरतों को हदिया के सूरह इखलास की पाबंदी करना। बदरीन की तादाद है 313, कितने है भाई, तो 313 मरतबा सूरह इखलास पढ़ने की आदत डाल दो। ये आदत में अल्लाह ने बरकत रखी है, 313 में अल्लाह ने बरकत रखी है, इसीलिए बदरीन की तादाद वो बनाई। 314 भी है, 315 भी है, किसी ने क्या लिखा है किसी ने क्या लिखा है, लेकिन उलमाए हक्का ने जो 313 मुकर्र किए हैं। और मैं अपनी किताबों में भी अभी जो नई 26 सूरत आई है हमारी, उसमें बदरीन की तादाद भी वो बदरीन के नाम ही उन्होंने लिख दिए हैं 313 करके। आदमी पढ़े दुआ मांगे, उनका नाम पढ़कर दुआ मांगने से दुआ कबूल होती है। तो उलमा कहते हैं कि 313 मरतबा सूरह इखलास पढ़ने की आदत डालो, डालोगे इंशाल्लाह 24 घंटे में जब भी फुर्सत मिले आपको अल्लाह ताला आपके दुआएं कबूल करेगा। और आखिर में इतनी बात कहता हूँ, आखिर में वो बात ये कि भाई अल्लाह के अहकाम को पूरा करना, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों पर चलना, उलमा का एहतराम करना, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को आम करो। हमें कहने की ज़रूरत नहीं है हम आशिकान रसूल है, ये कहने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा किरदार पेश करो। पहले कहने की क्या ज़रूरत है आशिकान रसूल है, वो तो सलाह दे सुन्नतों पर चलो, वो ऑटोमेटिक अल्लाह ताला मदद करेगा। और ऐसी जगह से मदद आएगी कि इंसान का वहम गुमान भी नहीं होगा। और आखिरी बात, हम सबको मरना है, अल्लाह के सामने जाना है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुंह दिखाना है और कब्र में भी जाना है, वहां पर कोई चालाकी किसी की चलेगी नहीं। चलेगी किसी की चलेगी भाई, मलकुल मौत से कहा भाई जरा 1 करोड़ ले लो ने पछे आप बेचार वर्ष बची तो आके लेकर चल देगा। और अल्लाह को मुंह भी दिखाना है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या जवाब देंगे। हुजूर ने जुमला कहा था, हशर का मैदान में मुझे रुसवा मत करना, ये हदीसों में आता है, कोई काम ऐसा मत करना तो लोगों के सामने मैं कहूँ कि अच्छा मेरी उम्मत ने ये किया, मेरी उम्मत ने ये किया, मेरी उम्मत ने ये किया।
मांगो, दुआओं का अहतमाम करो, कुरान शरीफ की तिलावत का अहतमाम करो, उलमा का एहतराम करो, उलमा का एहतराम करो। मालूम मेरे वाले साहब रहमतुल्लाह अलैह कभी कभी मजमे में, भरे मजमे में जैसे जोश में आते थे, एक जुमला कहते थे, उलमा का एहतराम करो, अगर उलमा का एहतराम नहीं करोगे तो नकद सजा तुम्हें ये मिलेगी कि तुम्हारे खानदान में से अल्लाह इल्म को ख़त्म कर देगा। ये अब्बा कहते थे कि तुम्हारे खानदान में से इल्म ख़त्म हो जाएगा, इल्म नहीं मिलेगा। बेहद अल्लाह की बात है। और दुआओं का एहतमाम, दुआ में अल्लाह ने अजर भी रखा है, अल्लाह ने असर भी रखा है, अजर है। दुआ या तो मकबूल होती है या महफूज हो जाती है। इधर दुआ मांगने वाला कभी महरूम नहीं रहता, मांगता जाए मांगता जाए मांगता जाए। कभी ना कभी मैं कहता हूँ जिसके, बस एक जुमला का अगर बात खत्म करूँ, दिल के अंदर जो बात बैठेगी वही आदमी को लेकर चलेगी। दिल में अगर धंधा बैठा है तो धंधा लेकर चलेगा, दिल में अगर कुरान बैठा है तो कुरान लेकर चलेगा, दिल के अंदर सहाबा की और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, मोहब्बत बैठी है वो लेकर चलेगी। लैला मजनू का किस्सा तो सुना होगा आपने, लैला के दिल के अंदर मजनू बैठा हुआ था और मजनू के दिल के अंदर लैला बैठी हुई थी, तो वही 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 सर से चलते थे, वही लेकर चलती थी। किसी ने लैला से पूछा, आजकल मजनू से तेरी लड़ाई हो रही है तो कहीं पर मुलाकात होती है कि नहीं होती? लैला से पूछा, लैला की और मजनू की एक मरतबा लड़ाई हो गई, और लड़ाई ये हुई, मजनू ने कहा कि तेरे महल में मकान खरीद रहा हूँ मैं, ताकि लड़ाई ख़त्म हो जाएगा, कम से कम शादी ना हो तो आमने सामने तो रहें हम। ये मजनू ने कहा। लैला ने कहा, नहीं नहीं नहीं, नहीं, नहीं। मेरे महल में मत लेना, अरे अभी इतने फितने फसादात हैं, बाद में कितने फसादात फसाद होगा। तो मजनू जो रूठ गया, उसने कहा कि यार मैं मकान खरीद रहा हूँ, मकान तो कोई भी खरीद सकता है। तो ना, ना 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 ना, मेरे महल में तुझे आने की इजाज़त ही नहीं। ये मजनून को कहा, तो मजनून को गांव वालों ने निकाल दिया, जा तू यहाँ से चला जा। ये मजनून चला गया। एक अरसे के बाद वो आया लैला के गांव में, मोहल्ला में गए हूँ वहाँ, वहाँ मैंने बयान भी किया है, मोहल्ला नाम है उसका, मोहल्ला, वहाँ मेरा बयान भी हुआ है। मैं जब वहाँ गया तो हमारे साथ एक बड़े मियाँ थे सहारनपुर के, वो हमारे साथ सफर में थे, अरब थे असल तो, लेकिन हमने उनको भी अहतराम ले लिया था। मैंने कहा, चचा लैला मजनू के गांव में आ गए। अच्छा लैला मजनू का कहाँ है, लैला का मकान दिखाओ। मैंने कहा, कभी कभी बासी कड़ी भी उबाल आ जाता है। तो कहाँ है लैला का मकान? अरे चचा ये तो गांव उनका है, अब इतने साल हो गए थे लैला का मकान का। अच्छा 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 अच्छा, तो मजनू को निकाल लिया। वो मजनू आया कई दिनों के बाद और एक शहर पड़ा, आया हूँ तेरे शहर में मुसाफिर की तरह, एक मरतबा मुलाकात का मौका दे दे। लैला को कह रहा है, आया हूँ तेरे शहर में मुसाफिर की तरह, एक मरतबा मुलाकात का मौका दे दे। किताबों में लिखा है, वो गुनगुना रहा था और अल्लाह अकबर की जहर की अजान की आवाज़ सुनी, और उसने कहा, ओहो ऐ अल्लाह, मैं तो आया था लैला से मिलने यहाँ, लेकिन यहाँ तू मुझे मिल गया, तू मुझे मिल गया। सच में जाकर बहुत रोया। तो लैला से किसी ने कहा, कभी मजनून याद आता है? बोले हाँ, मैं निकलती हूँ पानी भरने के लिए तो कभी कभी वो भी गुजरता है। तो उसने कहा, सरे राह मुलाकात हुई अक्सर उनसे, उसने देखा भी नहीं, हमने पुकारा भी नहीं। वो बैठी हुई थी, मेरे वाले साहब रहमतुल्लाह अलैह दर्द भरा अंदाज में से बयान करते थे, आखिर में कहते थे, अल्लाह से मांगते रहो, काम बने तो भी मांगो, काम न बने तो भी मांगो। इस पर लैला मजनू का किस्सा सुनाते थे। तफसील से मैंने मेरी किताबों में लिखा है, अलग अलग मजमून लिखे हैं, एक पूरा किस्सा तो एक साथ लिख नहीं सकते। कोई मजमून बयान कर रहे हैं, कोई चीज़ आ गई तो लिख दिया, फिर कोई मजमून बयान कर रहे हैं, कोई चीज़ आ गई तो लिख दिया, तो बिखरे मोती में देख लेना आप। तो अब्बा कहते थे कि एक मरतबा जो है बहुत रोया। तो अब्दुल्ला इस उम्र के दोस्तों में से था। हज़रत उमर ने कोशिश भी की थी कि लैला मजनून की शादी हो जाए, चुनाचे हज़रत उमर ने बुलाया भी, दुल्हन को भी बुलाया, दुल्हे को भी बुलाया, और चूंकि उनके ज़माने का आदमी था ये अब्दुल्ला इब्न उमर का दोस्त था, ये मजनून जो था वो, उसको भी बुलाया, लैला के बाप को भी बुलाया, और यूँ कहा कि भाई ये सारी धमाल हो रही है, पूरे हिजाज में इनके किस्से मशहूर हो रहे हैं, भाई शादी करा दो दोनों की यार।
तो बाप तैयार हो गया। बाप ने कहा मैं कराता हूँ। खैर किस्सा बहुत लंबा है, मस्जिद में भी मेरा किस्सा हुआ है हजरत उमर के साथ। तो अब्बा कहते थे कि एक मर्तबा ये मजनून बहुत रोया बहुत रोया, तो किसी ने कहा कि क्यों रोता है इतना, क्यों रोता है? क्योंकि लैला मिल जाए इसलिए रो रहा हूँ मैं, और तो कुछ नहीं। तो गैब से आवाज़ आई, उसने दुआ मांगी कि अल्लाह मेरी हर दुआ तूने कबूल की है, बस एक ही दुआ कबूल नहीं की, हर दुआ मेरी कबूल नहीं मिली तो लैला ही नहीं मिली। अब्बा जो कहते थे उनके जुमले कह रहा हूँ, नहीं मिली तो लैला ही नहीं मिली, अल्लाह लैला भी दे देता तो तेरे खजाने में क्या कमी थी। गैब से आवाज़ आई, खुशनुमा यद नाले शबहाए तो, खुशनुमा यद नाले शबहाए तो, ज़ौक़हा दारम बजारी हाए तो। ऐ मजनून तेरा रातों का रोना मुझे बहुत पसंद है, अगर लैला से तेरी मुलाकात करा दूंगा तो मेरे सामने कौन रोएगा? तो रोता जा मैं देखता जाऊँ, तो रोता जा मैं देखता जाऊँ। अब्बा ऐसे बहुत रोते थे मरकज में। खुशनुमा यद नाले शबहाए तो, खुशनुमा यद नाले शबहाए तो, ज़ौक़हा दारम बजारी हाए तो। मुझे तुझे तेरे रात को रोना बहुत पसंद है, तो रोता जा रोता जा रोता जा रोता जा। आज हम पर अगर हालात है अल्लाह के साथ में रोए, अल्लाह ताला को ये आंसू बहुत पसंद है। सबर करे झेले, खुशनुमा यद नाले शबहाए तो। तन्हाई में अब्बा के साथ हम जब बैठते थे तो कभी कभी अब्बा जो है ये अशार भी गुनगुनाते थे, खासतौर से हरमैन शरीफन के सफर में बहुत दुआएं मांगते थे। और फिर ये जो अकेले अकेले तन्हाई में, खुशनुमा यद नाले शबहाए तो, ज़ौक़हा दारम बजारी हाए तो। मुझे बहुत पसंद है बहुत पसंद है, तो रोता जा, अगर लैला से मुलाकात करा दूंगा तो कौन रहेगा? तू ही देव रोने वाला है। इसलिए हम पर नामुनासिब हालात आ गए, इन नामुनासिब हालात के में समझो ना, हर वो हाल जो हाल आदमी को अल्लाह से करीब कर दे वो अच्छा हाल, और हर वो हाल जो हाल आदमी को अल्लाह से दूर कर दे वो बुरा हाल। ये उसूल याद रखना कि हर वो हाल जो हाल आदमी को अल्लाह से करीब कर दे वो अच्छा हाल, और हर वो हाल जो हाल आदमी को अल्लाह से दूर कर दे वो बुरा हाल है। इसलिए अल्लाह का खुर्र मांगो, लेकिन अल्लाह ताला से आफियत मांगो। मांगोगे इंशाअल्लाह, इसके लिए आप हज़रात से दरख्वास्त 313 मरतबा सूरह इख़लास ओके आप मांगोगे इंशाअल्लाह। और मैंने वादा किया था मस्तूरात की मजलिस में कि अभी दो तस्वीर दे दूंगा, एक औरतों की तरफ से और एक मर्दों की तरफ से, मेरी तस्वीर है, दो रंग भी अलग अलग है। अल्लाह ताला इसी रंगीन जिंदगी सबको दे इंशाअल्लाह आफियत के साथ। हाँ, यह तस्वीर जानदार शानदार मालदार दीनदार, यह जो कलर अलग अलग, अब इतना बड़ा मजमा है सबको तो दे नहीं सकते, सब तक पहुंच भी नहीं सकते हम, चूँकि हमारे जो यानी मेज़बान है और जो बुलाने वाले मौलाना हबीब साहब हैं, मैंने इनको खिलाफत भी दी है, अल्लाह ताला खिलाफत देने को कबूल फरमाए आफियत के साथ। इनको दोनों तस्वीरें दे देता हूँ, ख़वातीन की तरफ से भी और मर्दों की तरफ से भी। ये अल मौलाना जानदार शानदार दीनदार मालदार, अल्लाह ताला खूब बरकत दे आपको आफियत के साथ इंशाल्लाह। अब बताओ अल्लाह के रास्ते में जाने के लिए कौन कौन तैयार है? लो माशाल्लाह, अहमदाबाद वाले तो बहुत अच्छे हैं माशाल्लाह, अल्लाह ताला कबूल फरमाए तो बहुत अच्छे। तीन तीन चलने के लिए तैयार हो इंशाल्लाह। ये आपका अहमदाबाद जो है ना, ये अल्लाह ताला ने इसे कबूल किया है, यहाँ के लोग सलीमुल फितरत हैं, सलीमुल फितरत, दीन की गैरत है, दीन की मोहब्बत है, और दीन की आज औरतें कितनी जमा हो गई थी, दीन के लिए जमा हुई है, पैसा लेने को नहीं आया। ये मजमा जो आया है वो पैसा लेने के लिए नहीं आया, ये मजमा दीन की मोहब्बत में अल्लाह की मोहब्बत में आया है, इसलिए इसमें आगे बढ़ो, बढ़ोगे इंशाल्लाह। और मेरी नसीहत यही है, नमाज के पाबंदी करोगे इंशाल्लाह जमात के साथ, हाँ, और जितना हो सके अल्लाह के रास्ते की नकल हरकत करो। तीन चिल्ले की ताकत है, तीन चिल्ले चले जाओ, चिल्ले की ताकत है चिल्ला चले जाओ, नहीं दस दिन की ताकत है दस दिन चले जाओ, मशवरा करके। हमारी हर मस्जिद में हमारे साथी हैं, अहमदाबाद की जितनी मस्जिद हैं हर मस्जिद में हमारी मस्जिद और जमात मिलेगी आपको, तो आपकी तरतीब बनेगी इंशाल्लाह, करोगे इंशाल्लाह। मेरे वाले साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, अल्लाह के बंदों को अल्लाह की तरफ बुलाते रहोगे तो सौ सौ नस्लों तक अल्लाह हमारी औलाद की रियायत रखेगा।
सौ सौ नस्ल तक। अल्लाह हमारी औलाद की रियायत रखेगा। और ज़रा सबक सुनते रहो, मुख्तसर सबक होता है, अल्लाह रसूल की बात कान में पड़ती है, सुनते रहो, अमल करते रहो। अल्लाह ताला मुझे भी तौफीक अता फरमाए, आपके भी अमल तौफीक अता फरमाए। घरों में तालीम करो, तालीम के हलके घरों के अंदर करो, तालीम के हलके घरों में करो, इससे घर में दीन का माहौल बनेगा। करोगे इंशाल्लाह, दुआ करें।